to show my talent. So here is my booklet that I write some English and Hindi poems in there. And I write from 2011. So and I have been posted in Facebook and all. And just in I came to hear that to join Infini. But I promise that I after 1 or 2 years I publish my one of the great and best publishing novels. So I write in Hindi and English too. So I start with some of that two or three poems. So don't worry, it is not that poetic and boring and all, and not that type of shayari, that love and all. This is something like inspirational and motivational. And if you getting anything difficult to understand, so let me know. Okay, so I will start with one of the poems. Okay. किसी का सपना जब बिखरे वो धुन कोई बन जाते हैं, किसी के जज्बातों के संग वो खेल कोई बन जाते हैं, ख्वाहिश भरी आंखों में आंसू कोई बन जाते हैं हम, किसी के चेहरे की रौनक कोई हंसी सी बन जाते हैं, इतने बड़े जहान में भी दिल का सुकून बन जाते हैं हम, कंधों पर लिए जिम्मेदारी कोई सहारा बन जाते हैं हम, तस्वीर पर जमीन धूल के साफ होने पर वो चमक सी बन जाते हैं हम, सुबह के धुंधले कोहरे के बाद सोचो तो कितना है हम ना सोचो तो मंजूर नहीं, मुक्त में तारीफ करे जमाना हमें ये भी मंजूर नहीं, कोई खींचे यहाँ कोई खींचे वहाँ वो रस्सी की बंदी काट रहे हैं, पर आजाद पंछी जब उड़े वो एहसास चाहते हैं, आंखों में आंखें मिलाए गर्व से कुछ करना चाहते हैं हम, फिर भी ना चाहते क्यों, अपनी ही बातों में टूटते हुए ख्वाबों में अपनों के खोने पर दिलों की चोट में भीड़ में नहीं खो जाते हैं, रंग बदलता रूप है सच में छुपा झूठ है, दम की हंसी खुशी का आंसू हर वक्त की स्याही बिन रुके चलते ही जाए, दर्द भी की बन जाते हैं जब कुछ ठान लेते हैं, जागा अरमान अब किस बात का है हम, कुछ पर रुक कर जिंदगी को जी जाए, क्योंकि कुदरत का करिश्मा है हम, सारे जहां को बताओ यही है हम यही है। टाइटल है एक जवान उलझा उलझा सब एक समान। ओके तो स्टोरी पोएम इज लाइक एक कहानी अधूरे स्वप्न की जी रहा जिसे इंसान, सुन चलो चंद लफ्जों में जो बता रहा खुद एक जवान, जब बहुत किया सम्मान तब बहुत हुआ अपमान, जाने अनजाने में इस गर्म से हो गया जैसे दुर्गतिमान, प्रेम चंचल की रौनक में भटक गया मन का आराम, लागे दर्पण में रंग मलन बेवक्त था जिसका स्वाभिमान, तनिक तनिक क्षण दर्द जो उभरा शीर गए जिसके कदम करदार, कलियुग की इस माया ने दिखा दिया कोई रूप अंजान, भीगे जिन पलकों की नमी संग कड़के पदरा बरसे गतिमान, छेड़छिड़ करते बाण लबों से भेद गए उसका अभिमान, फिर माता स्नेह पिता की सी हुआ भगवान का आशीष मेहरबान, लेकर के उस अधूरे स्वप्न को लिया वचन पूरा करने की ठान, पथघड़ी अचल निर्मल कदम उठा जो उसका शीश महान, लेकर ज्ञान का विजय तिलक निकल पड़ा एक श्रेष्ठ जवान, निकल पड़ा एक श्रेष्ठ जवान। वैसे तो बहुत सारी पोएम्स है पर आई एम सिर्फ दो या तीन जो अच्छे मेरी वो सुनाना चाहता हूँ। मैंने इसे बारिश हो रही थी तब लिखा था, सफर कोई अनजाना है दिलों में अरमान, बारिश है अफसाना है मेरा ये जहां, लफ्ज लफ्जों की ना सुने वो अंकड़ी कहानी है, बिन सुने सब समझे ये बात वही पुरानी है, चार कदम के इस सफर में कुछ कदम तुम यूं चलो, गिर उठे जो सब को भुवन पहली बारिश का पानी। खोए खोए वादे भी तब पूरे हो जाते हैं जब बरसों बाद भी अपने मिल जाते हैं, हर रुपये कम तब खत्म हो जाते हैं जब आंसू पलकों तक आते हैं, कैसा किस्सा है ये कहानी का उलझे रिश्तों को बयां करे, हर पन्ना वर्ग के साथ बदल जाता है बस कोई पलटने की शुरुआत न करे, हर सपना तब हकीकत बन जाता है जब कोई बाहें खोले आगाज करता है, सच की स्याही जब साथ हो अपने हर कोई किस्सा सुंदर दिख जाता है। ये मैंने 2017 में लिखी जब एक्चुअली देयर इज समथिंग लाइक आई गॉट माय बेस्ट फ्रेंड, लाइक कहते ना किसी की लाइफ में एक बेस्ट फ्रेंड वाला पार्टनर का स्टिल मेरी 21 ईयर 22 ईयर की लाइफ में मेरे साथ, तो मुझे मिला था तो
अभी तक स्टिल है तो मुझे इसकी वैल्यू समझ में आई क्या होता है. एंड दिस इज द लास्ट पोएम ऑफ हिंदी. ओके, तो उसने कुछ पाया भी है, कुछ खोया भी है, कुछ तो मन ही मन रोया भी है. वही किसी की आरजू भी है, किसी की मन्नत भी है, किसी की बिन मांगी इजाजत भी है. वैसे तो तारीफ भी है, शिकायत भी है, लबों से निकली बगावत भी है, उसकी लकीरें भी हैं, तकदीर भी है, कुछ यारी से बनती तस्वीरें भी है. उसमें तो उजाला भी है, उम्मीद भी है, दिल में उठती तपन भी है. नहीं है तो बस परवाह, ना ही कोई चाह, वो भी खुद के लिए. वह हाजिर है अपनों के लिए, फुर्सत में है दुखों के लिए, पर इन सब के होते जिस दिन वह खुद के लिए व्यस्त हुआ, उसकी पूरी परिभाषा ही बदल जाएगी दुनिया की नजरों. पर वो यही कहीं ना कहीं पढ़ के हम लोग वो हो जाते हैं. तो वो टाइटल से हमारी लाइफ से मैंने रिलेट कराया है. लेवल बाय लेवल थिंग्स चेंजेस, लेवल बाय लेवल थॉट्स चेंजेस, लेवल बाय लेवल स्मॉल एंड टॉल, लेवल बाय लेवल राइज एंड फॉल, लेवल बाय लेवल एक्साइटमेंट कम्स, लेवल बाय लेवल मारियो जंप आफ्टर अ हार्ड प्लेयर शिप किंग सेज योर प्रिंसेस इज इन अनदर. थैंक यू वेरी मच. दैट इज वाज रियली डीप फीलिंग.